केवीएस स्टेनो में अगर मैं आपसे हिंदी टाइपिंग फ़ॉन्ट की बात करूं तो यहाँ पर आपका जो स्किल टेस्ट में हिंदी टाइपिंग फ़ॉन्ट है वो आपको मंगल का स्क्रिप्ट आपका जो है वो आपका रहने वाला है। तो जितने भी कैंडिडेट जो केवीएस स्टेनो के स्किल टेस्ट को प्रिपेयर कर रहे हैं, आपका जो टाइपिंग फ़ॉन्ट है वो आपका यही रहने वाला है। तो जिनको टाइपिंग आती है अच्छे से एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें। बाकी अपडेट्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहाँ पर स्किल टेस्ट का जो एक मॉक टेस्ट, सैम्पल मॉक टेस्ट आता है, वो वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं आपको लिंक मैं जैसे ही आएगा वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, और वहाँ से आप जाके देख सकते हो कि किस तरीके से वहाँ पे डिक्टेशन वगैरह आएगी, किस तरीके से हमें टाइपिंग का क्या क्या प्रोसीजर जो है वो वहाँ पे फॉलो करना है।